वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। घोड़ों को एक दिन पहले लेके चल जा रहे। दमदमा साहब की चौकी है, सालाना जोड़ मेला, तो आज रात घोड़े उधर ही रुकेंगे। बुलस्टोन और ये लेके जा रहे, और 4 घोड़े जा रहे, निहाल सिंह, माधव सिंह, पवन सिंह, जय मंगल सिंह। दो घोड़ों को बुलस्टोन में लिए, 2 घोड़े इसमें आएंगे। भाई सिर ढक ले होते। चलो निहाल सिंह, चलो चलो बाबू जी। चलो जी, चला गुरुद्वारा दमदमा साहिब। और इतना बड़ा वही दिख रहा था। ये 3 घोड़े चौकी के साथ में ही चलेंगे। जस भी, छब्बू भाई और अपना ईशू भाई, तीनों घोड़े सवार चौकी के साथ में ही चलाएंगे। और जो बाकी अपने गुरुद्वारे के घोड़े हैं 4, वो बाकी बुलस्टोन में वापिस हजूर साहब के लिए चल जाएंगे।